भाई अपनी H2 की ना हालत ख़राब पड़ी है अभी। तो भाई मैं इसको ना एक ही चीज़ के लिए बनवाऊँगा, मस्त मस्त ब्लॉग भी बनाता रहूँगा इसके साथ। भाई इसके लिए एक चैलेंज देने वाला हूँ मैं। देखो भाई इसकी हवा टाइट हो रही है। सो हेलो गाइस, वेलकम बैक अगेन ऑन माय यूट्यूब चैनल एंड मेरा नाम रोहित कुमार है। स्वागत है मेरे नए ब्लॉग के साथ। सो फर्स्ट ऑफ ऑल गाइस, गुड मॉर्निंग टू ऑल एंड आई होप कि सब लोग अच्छे होंगे। तो अभी हो चुके हैं भाई 11:09 हो चुकी है। आज भाई इतने बजे मैं इसलिए स्टार्ट कर रहा हूँ क्योंकि मैं हूँ बिल्कुल फ्री, नहा के और सब कुछ जो भी काम है मेरे, मैं बिल्कुल फ्री हो चुका हूँ उनसे। बस मेरे चावल रह गए, उनको मैं खाऊँगा लगभग 12:30-1 बजे तक, क्योंकि अभी अभी आधा घंटे पहले खाना खाया था मैंने। इस वजह से भाई अपनी H2 की ना हालत ख़राब पड़ी है अभी यार। इसमें मैंने बहुत पैसे लगा चुका हूँ तब भी, अब दोबारा लगाने पड़ेंगे मुझे, ऐसा लगता है। ये भगवान क्या जुल्म है। इसमें ना भाई देखो आप, ये इधर का डलेगा शायद, इधर तो वो नीचे का ही नहीं है इसमें गियर बदलने वाला। तो ये दोनों डलेंगे शायद, और सीट डलेगी, एक पीछे का ट्यूब डलेगा इसमें, और तो कुछ नहीं है। और तो भाई ये क्लीन होगी बस, बाकी इसमें कोई कमी नहीं है। जो आपको अभी बताया ना वही है बस। आगे का टायर तो बिल्कुल ठीक है इसका, ठीक है, बस हवा निकल गई इसमें से, बहुत दिन हो गए ना इसको खड़ी रखे इस वजह से। तो भाई मैं इसको ना एक ही चीज़ के लिए बनवाऊँगा। आगे बोल नहीं बता। इसके गियर्स भी बनवाने हैं, सीट लगवानी, ये भी बदलवाना है। मैं सिर्फ एक ही चीज़ के लिए बनवाऊँगा, वो है व्हीली। मैं इससे ना सिर्फ व्हीली किया करूँगा, और मैं इसको व्हीली के लिए बनवाऊँगा। और भाई मैं आपको भी दिखाता रहूँगा, एकदम मस्त मस्त ब्लॉग भी बनाता रहूँगा इसके साथ। जब मैं व्हीली क्या करूँगा मैं आपको बता भी दूँगा मैं कितने दिनों में सीखा, कितने दिन लगेंगे। अगर आप भी सीखना चाहते हो तो वो तब बात करूँगा जब मैं इसको बनवा लूँगा भाई। बाकी मैं इसको देखता हूँ कितना खर्चा आता है इसमें, मुझे अंदाजे से पता है कि इसमें 1000 रुपये से कम लगने वाले हैं नहीं है। एक तो ये ना गंदी पड़ी है, इस वजह से थोड़ा और भी ज़्यादा खटारा लग रही है। बाकी अगर एक क्लीन हो जाएगी ना तो और भी अच्छी लगेगी। फिर उसमें सिर्फ सीट और जो गियर लीवर है, ब्रेक लीवर, वो बदलेंगे, और तो कुछ नहीं है भाई। और तो हाँ, एक ट्यूब बदलेगा, इतना है, और कुछ नहीं है भाई इसमें, और तो कुछ बदलने वाला है नहीं है। बाकी हम व्हीली क्या करेंगे इससे अच्छी यार भाई डिस्टर्ब कर दिया मैंने पजल को सॉल्व करते हुए। फोन फोड़ देता अभी ये, अब वहाँ करने लग गया। आ रहा हूँ मैं। भाई 6:41 हो चुके हैं, शाम का मौसम देखो भाई इतना गहरा हो रहा है। अगर ये बरस गया ना तो काफ़ी मज़े होने वाले। देखो पूरा ऐसा हो रहा है भाई, एकदम नीला नीला आसमान हो रहा है भाई। देखो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार। इधर देखो भाई, आप इधर तो ये निकल रहा है, लेकिन इधर का मौसम पूरा ख़राब हो चुका है। पूरा आई तो थी दिन में, थोड़ी सी बूंद आई थी यार, लगभग 1-2 मिनट बस, उसके बाद नहीं। ये तो भाई छत पे मज़े ले रहे हैं यार, छत पे। और भाई हवा भी काफ़ी ज़्यादा ठंडी ठंडी चल रही है, एकदम मस्त वाली। इस वजह से भाई मैं तो यहीं पे रुकने वाला हूँ अभी, क्योंकि नीचे एकदम यार पसीना पसीना हो रहा है मेरे को, और यहाँ पे थोड़ा सा शांति मिल रही है। देखो ये ले रहे भाई, ये ले रहे हैं असली हवा का मज़ा। तो ओए हेलो, ओए ये ले रहे हैं भाई असली हवा का मज़ा। तो सच में यार, कितने मैं भी जाता हूँ छत पे।
हूँ इस वाली छत पे ब्लॉग करने। खास मतलब बहुत ही ज़्यादा कम आता हूँ क्योंकि इतना काम पड़ता नहीं है ना इसमें, इस वजह से। बाकी अभी भाई साहब मौसम इतना ज़्यादा ख़राब हो चुका है कि मुझे लगता है कि रात तक बारिश आने वाली है। और यहाँ पे एकदम गुड फीलिंग्स आ रही है क्योंकि हवा चल रही है एकदम नेचुरली। आपको पता है नेचुरली हवा बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है, इस वजह से भाई मैं इस पर आया हूँ आज। वरना गर्मी रहती है ना तो मैं नीचे ही रहता हूँ क्योंकि इस वाली छत पर और भी गर्मी लगती है, फिर क्या फ़ायदा है। इस वजह से ना मैं नीचे तक ही रहता हूँ। आज थोड़ी हवा चल रही थी अच्छी तो इस वजह से आ गया भाई। ये दोनों बैठे थे तो और भी ज़्यादा मन लगे। देखो भाई क्या बात है यार, देखो ये अभी अभी कुछ शॉट लिए थे मैंने बहुत सारे। अबे यार मेरी टाँग पे चिड़िया उड़ रही है देखो आप लोग। ओहो भाई ये क्या कर रही है यहाँ पे यार। अरे आओ हो, मेरे सब्सक्राइबर है भाई, ये सब्सक्राइबर है यार। वो यार बोल रहे हैं कि मेरे साथ फ़ोटो खिंचा लो, मेरे साथ फ़ोटो खिंचा। आ जाओ यार, कोई दिक्कत नहीं है। सो फ्रेंड्स आपको एक चीज़ दिखाता हूँ अभी। वो है भाई इसको 3-4 दिन हो गए यार। प्रसाद यहाँ पे आ, जल्दी आओ भाई। इसके लिए एक चैलेंज देने वाला हूँ मैं। 30 सेकंड में इसने अगर ये सॉल्व कर दिया तो मैं इसके लिए एक 20 वाली चॉकलेट लेके आऊँगा अभी। और इसने 30 सेकंड में नहीं किया तो भाई 30 नहीं, कम से कम 40 सेकंड। 40 सेकंड भाई, 40 सेकंड तो नहीं, 35 मिलेंगे। 35 सेकंड नहीं, 3 बार का चांस है, 3 बार का चांस मिलेगा। 3 बार मगर दिए, चलो ठीक है। 3 बार का चांस मिलेगा, ठीक है। तो भाई चलो चैलेंज करवाता हूँ इस पर। वो भी बिल्कुल सटीक, देखते हैं कर पाएगा या नहीं। काफ़ी दिनों से बनाना चाह रहा था मैं ये वाला ब्लॉग चैलेंज वाला, लेकिन आज फाइनली मैं बना ही रहा हूँ भाई। रुको जा रहा है यार, देखो भाई इसकी हवा टाइट हो रही है। मैं कर लूँगा आराम से। कर लेगा? सही बता, सही सही बता, कर लेगा क्या? पक्का। पक्का कर लेगा? चलो देखते हैं भाई। ये रखा टाइम, अब इसको हम देखते हैं। तो 1 सेकंड रुको भाई, अभी अभी आप कमेंट करो, गैस करो यार ये कर पाएगा या नहीं, जल्दी जल्दी। तो चलो भाई देखो, रुक जाओ 1 सेकंड। हाँ स्टार्ट करो। टाइम तो चलने दो। अबे टाइम नहीं चला यार। चल गया टाइम, देख पा रहे होंगे भाई टाइम ये चल रहा है। अबे यार करो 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 फास्ट। 15 सेकंड, 17, 16, 18, 19, 20, 21, जल्दी फास्ट। बस 24 हो गई, 10 सेकंड रही है बस। 30, 33। अबे यार चलो अब तो नहीं कर पाया, बट 2 चांस और है अभी तो। हाँ 2 चांस मिल तो जाएंगे, लेकिन देख लो यार जल्दी यार। करो दोबारा। 1 2 अभी नहीं 1 2 3, दूसरा अटेम्प्ट है भाई इसका। 5। ऐसा मत करो। ओके ओके, मैं डिस्टर्ब नहीं कर रहा भाई तेरे को। कर पर जल्दी जल्दी कर यार। 20 वाली चॉकलेट या फिर अपना हार मानना तेरे हाथ में है। ओके 25 हो गई यार। अरे ये क्या, ये कौन लग बे यार ये तो पूरा ओ भाई दूसरा अटेम्प्ट में इसने पूरा कर दिया ये सब कुछ। तो लानी पड़ेगी यार अब 20 वाला चॉकलेट। हार गया मैं। चलो एक और चांस करते हैं बस। एक और चांस, चलो ठीक है। तीसरे अटेम्प्ट पे भी देखते हैं भाई कितने पे कर पाता है ये।
अबे स्टार्ट नहीं हुआ, अरे नहीं, वो मैं खराब कर रहा हूँ उसे। पूरा खराब कर रहा है इसको। ए भाई दूसरे अटेम्प्ट में ही जीत गया यार। 1 2 3 चल। चलो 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 जल्दी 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 फास्ट। 14-15 हो गई। अरे रुको यार, ओ भाई कितना फास्ट कर रहा है यार। ये स्किन है लगभग 2.5-3 महीने की मेहनत है भाई, जो इतनी फास्ट कर पा रहा है ये। वे 31 हो गई यार। 33 40 41 में कर पाया यार। चलो कोई दिक्कत नहीं भाई, जीत तो तू पहले ही गया, लेकिन इसमें तीसरा अटेम्प्ट की कोशिश की थी उससे पहले करने की, लेकिन नहीं हो पाया भाई। जीत तो चुका है भाई, 34 पे जीत गया है ये बंदा। यार 20 वाली और ला के देनी पड़ेगी, तो लाता हूँ भाई थोड़ी देर में बस। ये रहे 20 रुपये और इसके लिए चॉकलेट है। यस भाई जीत गया बंदा, जीत गया। मेरी 3 या फिर 4 महीने की प्रैक्टिस है ये। हाँ ये तो है, तभी कर पा रहा है इतनी फास्ट फास्ट। ये तो क्यों थोड़ा मतलब पैसा है, मतलब क्यों इतना टाइट है? जल्दी टूटता नहीं है ये इतना जल्दी, मतलब ठीक घुमाता ठीक हूँ। भाई, अगर ये अच्छी तरह से वर्क करे ना तो और भी जल्दी कर देगा इसको, है ना। अगर कोई 400-500 वाला हो ना तो मैं नो नहीं कर पाऊँगा। ये प्रैक्टिस के लिए लेके आया था इसको, फिर भी इसने कर दिया। और फाइनली गाइस इसने कर दिया हुआ है ये वाला चैलेंज कंप्लीट। इससे चैलेंज नहीं, ये बोल रहा भाई। तो भाई अगर आपको ब्लॉग पसंद आया हो तो ब्लॉग को लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। इसमें बिल्कुल भी फेक नहीं है, 0%, क्योंकि यार मैं अपने 20 रुपये देने थोड़ी चाहूँगा मैं इसको इस वजह से। तो भाई अगर आपको ब्लॉग पसंद आया तो दोबारा बोल रहा हूँ, लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों के पास ज़रूर से ज़रूर शेयर कर दो भाई। कुछ दिनों बाद मैं इससे और भी ज़्यादा जल्दी करवाने की कोशिश करूँगा। तो भाई कमेंट करो वो वाला ब्लॉग जल्दी से जल्दी ला पाऊँ मैं। तो भाई करते हैं अपने ब्लॉग का एंड मिलते हैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय। बाय बाय गाइस एंड एंजॉय योर लाइफ विद माय डेली ब्लॉग्स। शेयर कर दो जल्दी से जल्दी।